गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत के बाद डब्ल्यूएचओ ने 4 भारतीय कफ सिरप के बारे में चेतावनी दी। गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत के बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यूएचओ ने एक भारतीय कंपनी द्वारा बनाए गए 4 बुखार, सर्दी और खांसी के सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया है, जिसमें लोगों से इनका इस्तेमाल न करने का आग्रह किया है। सभी 4 सिरप प्रोमोथाजीन ओरल सॉल्यूशन, केफोसामिलीन बेबी कफ सिरप, मकॉफ बेबी कफ सिरप और मैग्रीन एंड कोल्ड सिरप हरियाणा स्थित मेडेन फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाए गए हैं। 4 उत्पादकों में से प्रत्येक के नमूनों का प्रयोगशाला विश्लेषण पुष्टि करता है कि उनमें डाइथोलीन ग्लाइकॉल और इथिलीन ग्लाइकॉल की अस्वीकार्य मात्रा संदूषक के रूप में है। आज तक इन 4 उत्पादकों को गाम्बिया में पहचाना गया है, लेकिन अनौपचारिक बाजारों के माध्यम से अन्य देशों या क्षेत्रों में वितरित किया जा सकता है। डब्ल्यूएचओ ने अलर्ट में कहा, उत्पादकों के सभी बेंचों को असुरक्षित माना जाना चाहिए जब तक कि उनका संबंधित राष्ट्रीय नियामक प्राधिकरणों द्वारा विश्लेषण नहीं किया जाता। सूत्रों के अनुसार भारत के शीर्ष दवा नियामक प्राधिकरण केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन CDSCO ने 29 सितंबर को इस मुद्दे के बारे में सूचित किए जाने के बाद पहले ही इस मामले की जांच शुरू कर दी। हरियाणा के राज्य नियामक प्राधिकरण ने पुष्टि की कंपनी ने किया था। गाम्बिया को सिरप का निर्माण और निर्यात कंपनी ने अब तक केवल गाम्बिया को ही उत्पाद बेचा है। सूत्रों ने कहा कि डब्ल्यूएचओ द्वारा जांचे गए 23 नमूनों में से 4 डाइथीलीन ग्लाइकॉल और इथिलीन ग्लाइकॉल से दूषित पाए गए। हालांकि अंतर सरकारी एजेंसी ने मृत्यु के साथ कारण संबंध पर भारत को विवरण प्रदान नहीं किया है। डाइथीलीन ग्लाइकॉल और इथिलीन ग्लाइकॉल पेट में दर्द, उल्टी, दस्त, पेशाब करने में असमर्थता, सिर दर्द, बदली हुई मानसिक स्थिति और तीव्र गुर्दे की चोट सहित विषाक्त प्रभाव पैदा कर सकते हैं, जिससे मृत्यु हो सकती है। डब्ल्यूएचओ अलर्ट में कहा। ज़्यादा अपडेट के लिए न्यूज़ प्लस इंडिया को फॉलो करना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया।